ए देखो बच्चों, ये पोटैटो है। पोटैटो को हिंदी में आलू कहते हैं। ये सब्जियों का राजा माना जाता है। ए देखो बच्चों, ये पटाटो है। पटाटो को हिंदी में आलू कहते हैं। ये सब्जियों का राजा माना जाता ए देखो बच्चों, ये अनियन है। अनियन को हिंदी में प्याज कहते हैं। ये खाने का स्वाद बढ़ाता है। है। ए देखो बच्चों, ये अनियन है। अनियन को हिंदी में प्याज कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये कैरेट है। कैरेट को हिंदी में गाजर कहते हैं। ये सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। ए देखो बच्चों, ये कैरेट है। कैरेट को हिंदी में गाजर कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये टोमेटो है। टोमेटो को हिंदी में टमाटर कहते हैं। ये लाल और रसदार होता है। ए देखो बच्चों, ये टमाटो है। टमाटो को हिंदी में टमाटर कहते हैं। ये लाल और रसदार होता है। ए देखो बच्चों, ये कैबेज है। कैबेज को हिंदी में पत्ता गोभी कहते हैं। ये हरी और गोल होती है। ए देखो बच्चों, ये कैबेज है। कैबेज को हिंदी में पत्ता गोभी कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये कॉलीफ्लावर है। कॉलीफ्लावर को हिंदी में फूल गोभी कहते हैं। ये सफेद फूल जैसी दिखती है। ए देखो बच्चों, ये कॉलीफ्लावर है। कॉलीफ्लावर को हिंदी में फूल गोभी कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये ब्रिंजाल है। ब्रिंजाल को हिंदी में बैंगन कहते हैं। इससे कई स्वादिष्ट सब्जियां बनती हैं। ए देखो बच्चों, ये ब्रिंजल है। ब्रिंजल को हिंदी में बैंगन कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये स्पाइनच है। स्पाइनच को हिंदी में पालक कहते हैं। ये ताकत देने वाली सब्जी है। ए देखो बच्चों, ये स्पिनच है। स्पिनच को हिंदी में पालक कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये रेडिश है। रेडिश को हिंदी में मूली कहते हैं। ये सफेद और लंबी होती है। ए देखो बच्चों, ये रेडिश है। रेडिश को हिंदी में मूली कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये ककड़ी है। ककड़ी को हिंदी में खीरा कहते हैं। ये ठंडक देता है। ए देखो बच्चों, ये क्यूकम्बर है। क्यूकम्बर को हिंदी में खीरा कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये पीच है। पीच को हिंदी में मटर कहते हैं। ये छोटी छोटी हरी दाने होते हैं। ए देखो बच्चों, ये पीज है। पीज को हिंदी में मटर कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये कैप्सिकम है। कैप्सिकम को हिंदी में शिमला मिर्च कहते हैं। ये रंग बिरंगी होती है। ए देखो बच्चों, ये कैप्सिकम है। कैप्सिकम को हिंदी में शिमला मिर्च कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये पंपकिन है। पंपकिन को हिंदी में कद्दू कहते हैं। ये बड़ा और गोल होता है। ए देखो बच्चों, ये पंपकिन है। पंपकिन को हिंदी में कद्दू कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये बिटर गोर्ड है। बिटर गोर्ड को हिंदी में करेला कहते हैं। ये कड़वा लेकिन सेहतमंद होता है। ए देखो बच्चों, ये बिटर गॉर्ड है। बिटर गॉर्ड को हिंदी में करेला कहते हैं। ए देखो बच्चों, ये बॉटल गार्ड है। बॉटल गार्ड को हिंदी में लौकी कहते हैं। ये लंबी और हल्की हरी होती है। ए देखो बच्चों, ये बॉटल गार्ड है। बॉटल गार्ड को हिंदी में लौकी कहते हैं।